So, namaskaram all of you. The next chapter that we are starting is returns. Returns under GST. This is chapter number 10 in CA inter module. Okay. तो बहुत सारे returns की हम बात करेंगे. इसके पहले भी हमने बात कर ली थी, लेकिन आज फिर से करेंगे. तो what do you mean by returns? Returns भराई क्यों जाता है? Because it is the responsibility of the taxpayer to share the data with the government. Please understand. Government cannot come to know unless and until you tell them how much amount of sales, how much amount of purchase has been affected during the particular tax period. या आपको बताना पड़ता है government को कि हाँ भैया हमने इतना इतना sales किया है, वो GSTR 1 में जाता है. इतना इतना purchase किया inputs है मेरे पास, GSTR 2 में जाता है. ठीक है ना? और this is the liability for current month or current quarter, वो GSTR 3 और 3B में जाता है. ये तीन main return हो गए आपके. अगर आप composition dealer हो या presumptive scheme में हो तो GSTR 4 जाएगा. तो different type of assessee will file different types of returns और हम वही इस chapter में बात करेंगे. तो what do you mean by return? The term return ordinary means statement of information fact furnished by the taxpayer to the tax administrator at a regular intervals. The information to be furnished in the tax return generally comprises of details pertaining to the nature of the activities, business operation, forming the subject matter of taxation. The measure of taxation such as sale price, the turnover, value, deductions, exemptions, the determination, discharge of tax liability in the given period. ये सारा data हमें returns में government के साथ share करना होता है, ऐसा यहाँ पे बोला गया. Okay? In any tax law, filing of return constitutes most important compliance procedure, which enables government and tax administrators to estimate the tax collection for a particular period and determine the correctness of the compliance of the tax record. ठीक है ना? तो compliance हो रहा है कि नहीं हो रहा है, taxpayer का वो दिखा जाता है. The returns of following purpose. तो ये theory notes अगर आता है exam में, very rare, but if they ask what is the purpose of filing return, what is the return, what is the importance of filing the return, तो ये आपको common चीजें आपको पता होनी चाहिए, इसलिए मैंने ये पढ़ाया. So why do we file return? Because the return is the mode of transfer of information to the tax administration. There is no other way you can share the information. Only by filing of return you can share the information. Second, compliance verification program of tax administration. अब compliance verification हो रहा है कि नहीं हो रहा है, वो tax department तभी check करेगा जब आप return file करोगे. Finalization of tax liability to taxpayer with a stipulated time period. ठीक है ना? Providing necessary inputs for taking policy decision. अब कौन सी industry affected हुई है lockdown में, कौन सी industry ने अच्छा काम किया है, कहाँ का tax का rate बढ़ाना चाहिए, कहाँ पे exemption देना चाहिए. All these are policy decision. ये policy decision लेने के लिए government को एक particular database जो चाहिए रहता है कि industry में exactly हो क्या रहा है, वो चीजें आप returns के through उनको data मिलता है. Management of audit and anti-evasion program of tax administration. तो audit करना या anti-evasion का program करना ये भी returns के through ही होता है. A taxpayer is generally required to furnish the return in specific statutory format. इसलिए आपको हर एक return का format पता होना चाहिए, कौन सा form क्या होता है. These formats are therefore designed to take care all the provisions of the law have been bearing on the computation of tax liability of taxpayer. Hence, the study of various field contained in the form of return is a relevant corresponding the provision of the tax law. तो हर एक provision में, हर एक column में क्या डालना है वो आप जब काम करते हो. Return भरना एक article का job होता है, एक article sheet में हम क्या करते हैं, returns भरा के लेते हैं. तो मेरे ऑफिस के भी रिटर्न्स मैं ही फाइल करता, हमारे जो आर्टिकल्स है असिस्टेंट है वो सारे भरते हैं या अकाउंटेंट फाइल करता है. तो आपको पता होना चाहिए कि इट इज अ वेरी व्हाट यू से डेटा बेस का जॉब है कि आपको डेटा मैनेजमेंट करना होता है कि ओके डेटा फीडिंग है, टैली में इतना सेल दिखा हुआ है, आप रिटर्न में उतना पंच करो. अच्छा 15 इनवॉइसेस यहाँ पे दिख रहे, 15 वहां पे दिखा दो. तो ऐसी बात आपको करनी होती है. ठीक है, तो इन्होंने यहाँ पे ये बैकग्राउंड दिया हुआ है. ये कुछ सेक्शन है जो चैप्टर में कवर किए जाएंगे. सेक्शन 37 फाइलिंग ऑफ द आउटवर्ड सप्लाई. आउटवर्ड सप्लाई का रिटर्न होता है GSTR 1. ये 10th ऑफ द फॉलोइंग मंथ पे हमें भरना पड़ता है. फर्निशिंग डिटेल्स ऑफ इनवर्ड सप्लाई, इसका होता है GSTR 2A. 2A मतलब A मतलब ऑटो पॉपुलेटेड, उसमें से 2 बनता है और ये हमें फाइल करना होता है 15th ऑफ द नेक्स्ट मंथ, जो अभी उन्होंने रिजर्व करके रखा हुआ है, अभी उतना उन्होंने एक्टिवेट नहीं करके रखा है. मेन रिटर्न जो जाता है वो जाता है 39 में. इनकम टैक्स का होता है 139, यहाँ का होता है 39. ठीक है ना? तो फर्निशिंग ऑफ द मेन रिटर्न ये होता है GSTR 3. ठीक है ना? ये जाता है 20th ऑफ द फॉलोइंग मंथ, और ये मैंने आपको पहले ही बता दिया था 20th ऑफ द फॉलोइंग मंथ. और टैक्स का पेमेंट भी इसी रिटर्न में होता है. 20th ऑफ द फॉलोइंग मंथ टैक्स का पेमेंट इसी रिटर्न में होता है, ये आपको मैंने बता दिया था जब मैं आपको टाइम ऑफ सप्लाई बता रहा था कि अगर टाइम ऑफ सप्लाई अगर 10 नवंबर को फॉल होता है, 20 नवंबर को फॉल होता है, और एनी डेट ड्यूरिंग द नवंबर फॉल होता है, तो मुझे उस दिन टैक्स नहीं भरना होता. उस दिन टाइम ऑफ सप्लाई के दिन मेरी लाइबिलिटी अराइज हुई है जिसका टैक्स मुझे भरना पड़ेगा.
20th दिसंबर के पहले, 20th ऑफ द फॉलोइंग मंथ के पहले मुझे टैक्स का पेमेंट करना होता है. ओके, जब इंसान फर्स्ट टाइम रजिस्टर्ड होता है तो उसे फर्स्ट रिटर्न भरना पड़ता है. क्यों भरना पड़ता है? उसका लॉजिक ITC में, क्योंकि इसके पहले आपने जितने भी गुड्स परचेज किए रहेंगे उसके ऊपर आपने अभी तक ITC बुक किया नहीं होगा. अभी आप ITC बुक करोगे तो इसलिए फर्स्ट रिटर्न भरा जाता है. सेक्शन 41, क्लेम ऑफ इनपुट टैक्स क्रेडिट एंड प्रोविजनल एक्सेप्शन देयरऑफ, मैचिंग एंड रिवर्सल एंड रिक्लेम ऑफ इनपुट टैक्स क्रेडिट, मैचिंग एंड रिवर्सल ऑफ द रिक्लेम ऑफ द रिडक्शन ऑफ आउटपुट टैक्स लाइबिलिटी, ये सारे अपने सेक्शन है यहाँ पे. सेक्शन 44 एनुअल रिटर्न की बात करता है, जो साल में एक बार भरना पड़ता है सारे लोगों को. फाइनल रिटर्न मतलब जिस दिन आपको अपना रजिस्ट्रेशन कैंसिल करना होता है, सरेंडर करना होता है, उस दिन आपको फाइनल रिटर्न भरना होता है. दैट इज द लास्ट रिटर्न फॉर द SSC. सेक्शन 46 नोटिस टू रिटर्न डिफॉल्टर, सेक्शन 48 लेवी ऑफ लेट फी, एंड सेक्शन 48 गुड्स एंड सर्विस टैक्स प्रैक्टिशनर. तो ये सारे सेक्शन आपके सिलेबस में नहीं है, मैंने बता दिया कि इस ओवरऑल इस थ्योरी नोट्स में इतने सारे चैप्टर्स आते हैं. तो चलो ठीक है, आगे चलते हैं, कुछ पढ़ने की बातें करते हैं अभी फटाफट. देखो, इंस्टीट्यूट ने एक नोट लिखा है, हाउएवर द रिटर्न फाइलिंग प्रोसेस इज अंडर रिव्यू एंड इट नॉट फाइनलाइज्ड. वो हर बार उसको अमेंड किया जा रहा है, अभी भी इसको अमेंडमेंट में रखा गया है. अ सिंपलीफाइड मंथली रिटर्न इन GSTR फॉर्म 3B वाज इंट्रोड्यूस्ड इन जुलाई टू हेल्प बिजनेसेस टू फाइल रिटर्न इजीली इन इनिशियल मंथ फॉर GST रोल आउट. दिस वाज टू बी फॉलोड विद द रिटर्न फाइलिंग ऑफ GSTR 1 2 एंड 3. Further, to ease the compliance requirement of the smaller taxpayers, GST Council allow taxpayer with annual turnover aggregate up to 1.5 crore. जिनका turnover 1.5 crore है, government ने उनके लिए quarterly return निकाला है. Originally monthly return था. Originally monthly return था. याद रखो, GSTR 1 जो रहता है, GSTR 1 की बात कर रहा हूँ. जिनका पहले जब GST आया था तो मैं monthly GSTR 1 भरता था. मेरा outward sales जितना मेरा हुआ है हर महीने मुझे डालना पड़ता था. अभी मैं quarterly return भरता हूं क्योंकि मेरा turnover less than 1.5 करोड़ में आता है. ठीक है ना? From GSTR 1 on quarterly basis and monthly basis for taxpayer for with annual turnover greater than 1.5 करोड़. तो ये taxpayer country के divide हो गए. Less than 1.5 करोड़, more than 1.5 करोड़. Less than 1.5 करोड़ को quarterly, sorry, हाँ, less than 1.5 करोड़ को quarterly और more than 1.5 करोड़ को monthly. ठीक है ना? The GST Council also recommend postponement of the date of GSTR 2. तो वो postpone चलते जा रहा है, ठीक है? The return process has still not been streamlined and GST Council has extended GSTR 3. अभी भी चली रहा है extension, उन्होंने September तक लिखा, लेकिन अभी भी हम GSTR 3B ही file हो रहा है. Market में अभी भी 3B ही file हो रहा है, क्योंकि अभी नया आया है, 2B आया हुआ है. तो ये सारी चीजें अभी हमें भरनी है, सीखनी है. जितना अपने सिलेबस में उतना हम पढ़ेंगे. ओके, प्रेस रिलीज वगैरह वहां पे दिया है उन्होंने. आगे चलते, सर जो भी हमारे रिटर्न्स होते हैं वो इलेक्ट्रॉनिकली ही फाइल करने होते हैं GST पोर्टल. ठीक है ना? तो आपको GST पोर्टल पे ही भरना होता है. यहाँ पे जो भी वो प्रेस रिलीज ऊपर दिया था वो ओनली फॉर द नॉलेज पर्पज दिया हुआ है एग्जाम का, और इसका कोई लेना देना नहीं, इसलिए मैंने पढ़ाया नहीं आप लोगों को. कुछ डेफिनेशन है जिसका कुछ काम का नहीं है, अभी अपन डायरेक्टली डेफिनेशन इग्नोर करके रिटर्न्स पे जाएंगे. सेक्शन 37 यहाँ से इंपॉर्टेंट डेटा चालू हो जाता है. GSTR 1 मतलब सेक्शन 37 मतलब आउटवर्ड सप्लाई की बात हो रही है. Who is required to furnish detail? This is very important question. Every time you must ask this question. Who is required to file GSTR 1? So usually by default every person who is registered under GST has to file, whether it is a business or no business, he has to file GSTR 1, except a few जिनके लिए अलग रिटर्न बने हुए हैं. कुछ ऐसे जिनके रिटर्न ही अलग है तो उनको GSTR 1 भरने की जरूरत नहीं है. द डिटेल ऑफ आउटवर्ड सप्लाई ऑफ बोथ गुड्स एंड सर्विसेज टू बी फर्निश्ड बाय एवरी रजिस्टर्ड पर्सन इंक्लूडिंग द कैजुअल टैक्सेबल पर्सन, इवन CTV को ये लगता है, लेकिन एक्सेप्ट फॉलोइंग. तो इन लोगों को ये रिटर्न नहीं भरना पड़ता GSTR 1, क्योंकि उनके लिए कुछ अलग रिटर्न डिजाइन किए गए. इनपुट सर्विस डिस्ट्रीब्यूटर, नॉन रेसिडेंट टैक्सेबल पर्सन, पर्सन पेइंग टैक्स अंडर कंपोजिशन स्कीम, पर्सन डिडक्टिंग टैक्स एट सोर्स, पर्सन कलेक्टिंग टैक्स एट सोर्स. तो TDS TCS का चैप्टर मैंने अभी तक आपको पढ़ाया नहीं है. ठीक है ना? TDS TCS जो यहाँ पे है, एंड ई कॉमर्स ऑपरेटर वगैरह जो है उनकी बातें हम करेंगे. OIDR सर्विस, ऑनलाइन इन्फॉर्मेशन एंड डेटाबेस एक्सेस एंड रिट्रावल सर्विस प्रोवाइडर. तो ये कुछ कुछ बातें जहाँ पे यहाँ स्टार किया गया ये CA इंटर के सिलेबस में नहीं है, तो ये पढ़ने की ज्यादा जरूरत नहीं, लेकिन फिर भी याद रखो, काम का है, याद रखो. ठीक है ना? पर्सन रिक्वायर्ड टू फाइल GSTR 1, कौन भरेगा? ऑल पर्सन. लेकिन कौन कौन नहीं भरेगा? ISD मतलब इनपुट सर्विस डिस्ट्रीब्यूटर. NRTP नहीं भरेगा ये रिटर्न, क्योंकि उसका भी रिटर्न अलग जाता है. कंपोजिशन क्लियर, कंपोजिशन टैक्स पेयर भी नहीं भरेगा. ठीक है ना?
टीडीएस वाले नहीं भरेंगे, टीसीएस वाले नहीं भरेंगे और ओआईडीआर वाले नहीं भरेंगे। तो ये हो गया फॉर्म। क्या इसका फॉर्म नंबर GSTR 1। सर व्हाट इज द ड्यू डेट? ड्यू डेट क्या है, मैंने आपको बता दिया, 10th ऑफ द फॉलोइंग मंथ, तो फर्स्ट से लेके 10th तक, तो 10th पे भरना नहीं है। जैसे ही ये मंथ खत्म होता है तो फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ फिफ्थ सिक्स सेवन एट नाइन टेन, 10th इज द लास्ट डेट। हाँ, अगर आपने 10th तक नहीं भरा तो यू कैन नॉट फाइल इट ऑन 11 to 15 में। इसलिए नहीं भरा जाता हूं क्योंकि 11 टू 15 में GSTR 2 भरा जाता है। सर GSTR 2 भरना मतलब एग्जैक्टली क्या करना, आप जरा समझो। जब एक सेलर अपना GSTR 1 भरता है तो वो अपना सेल्स का डेटा इनपुट करता है। अब एक पकड़ लो, मैंने जिससे फर्नीचर लिया हुआ है, ठीक है ना, तो हरिओम फर्नीचर करके एक दुकानदार है, हरिओम फर्नीचर, जिनसे मैंने फर्नीचर परचेस किया इस टाइम, ठीक है ना, तो उन्होंने अपने GSTR 1 में डाला। तो अभी मैंने परचेस किया है और ये B2B सप्लाई है, ये B2B सप्लाई है, मतलब बिजनेस टू बिजनेस है, मतलब मुझे इनपुट टैक्स क्रेडिट लगेगा। तो इन्होंने क्या बनाया, अपना इनवॉइस बनाया। अब मैं हूँ राम पाटिल, ठीक है ना, अब मुझे चाहिए इनपुट टैक्स क्रेडिट इसका, क्योंकि मैंने ऑफिस के लिए फर्नीचर लिया था। तो मेरे GSTR 2MA रिफ्लेक्ट करेगा, ऑटो पॉपुलेटेड होगा जब ये भरेंगे तब। GSTR 2MA जब रिफ्लेक्ट करेगा, मुझे जाके उसको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। जब मैं इसको एक्सेप्ट या मॉडिफाई करता हूँ, एक्सेप्ट करने के बाद ये मेरे GSTR 2 में दिखना चाहिए। वो अभी साइलेंट करके रखा है GSTR 2, बट दिस इज अ लीगल प्रोसेस। अभी ये जो प्रोसीजर हो रही है एक्सेप्ट करने की या रिजेक्ट करने की या अपडेट करने की, ये 11th से लेके 15th के बीच में चलती है। 11th से लेके 15th के बीच में चलती है। तो आप समझो कि 11th से लेके 15th के बीच में मैं GSTR 1 नहीं भर सकता, क्योंकि यहाँ पे क्रॉस मैचिंग चल रहा है। यहाँ पे मैचिंग चल रहा है, GSTR 1 का और GSTR 2 का मैचिंग चलता है 11 to 15। तो आपको 16 के बाद आप भर सकते हो, 16 के बाद फिर आप भरना चालू कर दो, लेकिन क्या होगा 11th के बाद, 11 टू 15 आप नहीं भरोगे तो ताकि आपको 6 दिन का पेनाल्टी लग जाएगा। फिर अगर आप 16 पे भी भरते हो तो आपको 6 दिन का पेनाल्टी लग जाएगा। एक दिन का पेनाल्टी होता है ₹25 CGST का और ₹25 HGST का, मतलब दिन का ₹50 का पेनाल्टी लगेगा। मैक्सिमम पेनाल्टी फॉर नॉट फाइलिंग GSTR 1 इज ₹5,000, ठीक है ना। तो 5,000 सेंट्रल गवर्नमेंट का, 5,000 स्टेट गवर्नमेंट का, ऐसा आपको 10,000 तक का पेनाल्टी लग सकता है। लेट फाइलिंग फीस लग सकती है, याद रखना ये बात, ठीक है ना। तो डिटेल्स ऑफ आउटवर्ड सप्लाई pertaining to the month of October, October में कब भरना है आपको, तो 10th November पे भरना पड़ेगा GSTR 1। लेकिन कब नहीं भर सकते, कब cannot be filed, 11th November से 15th November तक नहीं भर सकते, उसके बाद आप भर सकते, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। ये मैंने अभी आपको बता दिया कि जिनका turnover less than 1.5 करोड़ है उनको GSTR 1 3B नहीं, खाली GSTR 1 में से छुटकारा दिया गया है। गवर्नमेंट टैक्स तो मंथली बेसिस पे ही लेता है, लेकिन जो रिटर्न का रिक्वायरमेंट है GSTR 1 का, बिल वाइज इन्फॉर्मेशन जो देना होता है वो क्वार्टरली जाता है, ठीक है ना। The due date for filing GSTR 1 may be extended by the commissioner. वो extension मिलता ही है, एक दिन दो दिन का notification आते रहता है, क्योंकि COVID-19 चल रहा है और portal भी उनका भी कितना strong नहीं है। अभी last दो दिन पहले news आई थी कि पहले जो 1.5 लाख taxpayer एक time पे login कर पाते थे, वो अभी 3 लाख तक कर सकते हैं। 3 लाख taxpayer एक time पे GST portal में login कर सकते हैं। 3 लाख भी कम ही होते हैं, ठीक है ना, इंडिया इतना बड़ा है। यहाँ पे क्या लिखा है स्टार में, a taxpayer cannot file GSTR 1 before the end of the current period. सर मैं अगस्त का रिटर्न अगस्त में भर दूं क्या, तो आंसर इज नो, आप नहीं भरना अगस्त का रिटर्न अगस्त में। लेकिन सर अगस्त में मेरा बिजनेस मुझे बंद करने का है, 15 अगस्त को ही बंद करने का, तो भर सकते हो, तो उसमें कौन सी बड़ी बात है। फॉलोइंग एक्सेप्शन टू दिस रूल, कैजुअल टैक्सेबल पर्सन भर सकता है, क्योंकि वो 12-15 दिन के लिए 18 दिन के लिए आता है, तो उसको भरना पड़ेगा। एंड कैंसिलेशन ऑफ GST, आप जब कैंसिलेशन के लिए अप्लाई कर सकते हो तो आप उस पीरियड का रिटर्न उसी पीरियड में भर सकते हो। सर कॉन्टेंट क्या होता है GSTR 1 में, कॉन्टेंट क्या होता है, अपना लॉग आउट हो जाएगा ये 2 मिनट में, ठीक है ना। लॉग आउट होने के बाद अभी 11:40 हो रहा है, प्लीज ज्वाइन मी एट 12, 12 बजे ज्वाइन करो, ऊपर आवाज भी चल रहा है तो 12 बजे ज्वाइन करो, मैं देख कर आता हूँ क्या कर सकते हैं, 12 बजे रिज्वाइन करना, ठीक है ना। ये चैप्टर अपने को आज खत्म ही करना है। बेसिक डिटेल्स क्या क्या अपने को लिखना है इसमें, GSTN होगा, लीगल नेम होगा, ट्रेड नेम होगा, एग्रीगेट टर्नओवर इन द प्रीवियस ईयर होगा, टैक्स पीरियड क्या है वो लिखा जाएगा, हार्मोनियस सिस्टम ऑफ द नॉमिनेशन लिखा जाएगा, लेकिन इसका एक एक्सेप्शन मैंने आपको बताया था कि अगर टर्नओवर अगर 1.5 करोड़ होगा तो नहीं भी डालोगे तभी चलता है, 1.5 करोड़ टू 5 करोड़ होगा तो 2 डिजिट और 5 करोड़ के ऊपर होगा तो 4 डिजिट, ठीक है ना। डिटेल्स ऑफ डॉक्यूमेंट इश्यूड, एडवांस रिसीव्ड, एडवांस एडजस्टेड, आउटवर्ड सप्लाई के बारे में क्या क्या लिखा जाता है, ठीक है ना। B2B B2C कितना गया, B2B में इसलिए डालना पड़ता है क्योंकि सामने क्रेडिट पास ऑन होगा, B2C मतलब सामने क्रेडिट पास ऑन नहीं होगा। जीरो रेटेड सप्लाई कितना किया है, डीम एक्सपोर्ट कितना किया गया है, डेबिट नोट क्रेडिट नोट इश्यूड, नील रेटेड कितना मैंने सेल्स किया हुआ है, और अमेंडमेंट ऑफ द प्राइस पीरियड, अमेंडमेंट के ऊपर थोड़ी बात बाद में बात करेंगे। इतना सारा कंटेंट GSTR 1 में डाला होता है।
फिर ये पैराग्राफ दिया हुआ है आप लोगों को, बहुत ही इंपॉर्टेंट पैराग्राफ है, जीएसटी इज अ डेस्टिनेशन बेस्ड कंजम्पशन टैक्स। ये मैंने बहुत डिटेल में आपको पढ़ाया हुआ है, क्योंकि जहां पे गुड्स जाता है वहां पे टैक्स पहुंचना चाहिए। हेंस द टैक्स रेवेन्यू इज ट्रांसफर्ड टू द स्टेट व्हिच इज द प्लेस ऑफ इन व्हिच प्लेस ऑफ सप्लाई, और प्लेस ऑफ सप्लाई का चैप्टर अपना बाकी है, मतलब जहां पे गुड्स कंज्यूम हुआ है, of the particular transaction, since the place of supply is crucial for determining the share of every state in the tax revenue, GSTR 1 also captures the information of relating to place of supply. So place of supply ke baare mein bhi jo information hai, wo GSTR 1 hi capture karta hai. Aage chalte hain. What kind of details are required under furnishing GSTR 1? Ye aap jab practical kaam karoge tab aapko samjhega. Ye column wise padhne ki zarurat nahi hai. Invoice wise data jata hai yahan pe. Ye data aapko abhi yahan pe padhne ki zarurat nahi hai. Aage chalta hu main. सर बी टू बी सप्लाई क्या होता है? बी टू बी सप्लाई मीन बिजनेस टू बिजनेस ट्रांजेक्शन इन सच टाइप आईटीसी विल बी पास ऑन, बी टू सी मतलब बिजनेस टू कंज्यूमर, ये पता है। स्कैन कॉपी ऑफ इनवॉइस डालने की जरूरत नहीं है, आपको खाली इनवॉइस का इंफॉर्मेशन डालना होता है, कॉपीज डालने की जरूरत नहीं होती है। ये चार्ट अभी अपन नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे, ठीक है ना, टाइम लगेगा ये चार्ट बताने के लिए, नेक्स्ट लेक्चर में। इनवॉइसिंग में हो गया मेरा ये चार्ट, लेकिन फिर भी एक बार हम लोग करते हैं, नेक्स्ट लेक्चर में करते हैं।